मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट्स कुछ इस प्रकार से रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 1, आपने मूवीज में नाव चलाने की तो आवाज सुनी ही होगी, जो कुछ इस प्रकार से बाल्टी और लकड़ी की मदद से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 2, मूवीज में मौसम खराब होने का आवाज तो सुना ही होगा, जो कुछ इस प्रकार से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 3, मूवीज में जब कोई इंसान लोखंड की चीज लेकर जा रहा होता है तब जो आवाज आती है वो कुछ इस प्रकार से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 4, मूवीज में जब कोई इंसान पहाड़ पर चढ़ रहा होता है तब जो आवाज आती है वो कुछ इस प्रकार से रस्सी व पत्थर की मदद से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 5, मूवीज में आप जो बरसात का साउंड सुनते हैं वो कुछ इस प्रकार से घास की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है।